पंपी डंक कर रहा है, मानसी को डाल देते उसमें। डंग पंग चलो कन्हैया लाल की। ये होली हो रही थी तो इसी में पड़े होते आदिल। ओ भाई साहब गंगा नहा रहा है कैसे पटाख पटाख, पंपी में कैसे लग रही है उसके पट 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 पट। गंदा पानी है यार, गंदा नहीं है, वो नीचे सैंड है ना उसमें। हाँ मतलब वही सैंड है। लेक ऐसी तो होती है, ऐसी भरा रहेगा तो हमारे उठ जाएंगे।